पर नहीं है कि अधर लोगाइज तो कैसे आप सब आसा करता हूं कि आप सब ठीक होंगे फ्रेंड्स हमारे गर पर एक भांड आता है जिनकी जाती भांड होती है वो अलग-लग सांग लेकर आता है कभी वो सिवजी बन कराता है कभी पारवती कभी गणेजी कभी माता का तो वेस होता है और फ्रेंट वो क्या अपना परदसन करता हूं सब आपको दिखाने वाला हूं और जो चैनल पर पहली बार हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और सेर करना प्रेंट देखिए ये भाई जी आज हमारे गर पे हनुमान जी का रूप धारन करके आये हैं कितने नाइस लग रहे हैं आप देख सकते हो और आगे मैं और दिखाऊंगा आपको इनका रूप इक रेस्त तरह से Driiblit क्रेश दारन करते हैं कभीर रावन का रूप धारन क तुम्हें घोटा लारे लगोटा मुखमेन आगरपान हनवान रटील बिर्मान गठेगो लंक पती को देखे दंदर कूट समंदर ज्यान धरियू सीता सक्थी को चैस्तिया और गाईज देखे अभी ये मेरे चाचा जी के घर आ गए हैं और यहाँ पर बेठे हैं अब बादसीत कर रहे हैं फ्रेंड्स किस तरह से मुस्करा रहे हैं और फ्रेंड यह कल है ना रावन का रूप लेकर आये थे तो वो भी मैं आपको कुछी देर में दिखाने वाला हूं उसमें आपको इससे भी ज्यादा मजाएगा कि इस तरह से परदसन कर रहे हैं आप देख देखना से मेसे ही लग रहे हैं कि रावन ही उत्राया हो तो भी देखना और अभी भी देख लो रियल मेसा लगता कि जैसे हनुमान जी बेठे हो तो बहुत ही मज़ाने वाला पूरा देखना और ना जग में दूजा है एक एक सीस काट काट के संकर को मैंने पूजा है आग की ध्हों मिटा दूँ सौने में सुगंद रख दूँ आसमान के पेड़ी लगा दूँ दस्स और विस भुजा राग ससु की आनकी पहले मारूंगा राम को फिर लाऊंगा जानकी जैसे बलवान से मैं दी ब्रम्मा मर्धी विष्णु मैंनी महर्श के ला जाती है बैतेश करोर देवता कहते हैं के रावन की सवारी आती है कहां हो बालत तबस्वी जिसने हमारी बहन का ना काट लिया लेकिन हमने भी उसके बदले में सीता जी का हरंग कर लिया है लंकेश दसीस हमारे बेस भुजा हमारे सवने के लंका हमारे राजसो की आन हमारे इंदर जीत मेग राथ हमारे चोदा चोकडी का राज हमारे मुझसा पंडित जिसने हमारी बहन का ना काट लिया लेकिन हमने भी उसके बदले में सीता जी का हरंग कर लिया है दसीस हमारे और बीस भुजा हमारे सवने की लंका हमारे राजसो की आन हमारे इंदर जीत मेग राज हमारे चोदा चोकडी का राज हमारे मुझसा पंडित और मुझसा योधा और नजग में दूजा है एक एक सीस काट काट के संकर को मैंने पूजा है आपके ध्वों मिटा दूँ सुने में सुगंद रख दूँ आसमान के पेड़ी लगा दूँ